तो जब वर्ल्ड के सबसे सेंसिटिव माइक्स के ऊपर से एक कबूतर को उड़ाया जाता है तो कुछ ऐसी साउंड आती है, लेकिन जब एक उल्लू को उड़ाया जाता है तो वर्ल्ड के सबसे ज्यादा सेंसिटिव माइक भी उसके साउंड को कैप्चर नहीं कर पाते। ऐसा इसलिए होता है क्योंकि उल्लू के पंख बहुत ज्यादा सॉफ्ट होते हैं, जिससे वो साउंड को एब्जॉर्व कर लेते हैं। और उल्लू के पंख साइज में होते भी काफी बड़े हैं, जिसकी वजह से इनको एक नेचुरल थ्रस्ट मिलता है। इसीलिए तो उल्लू को रात का राजा कहा गया है, क्योंकि ये कब आके अपने शिकार को मार के लेके चला जाएगा किसी ने सोची ना होगी।